तो गाइज जैसे कि अभी देख रहे हो कि मैं आया हूँ पता नहीं कहाँ पे। हेलो गाइज, जैसे कि आप सभी को पता है कि मुंबई में हर दिन मार्केट लगती है। जो मुंबई में रहते होंगे उनको पता होगा। लेकिन अभी मैं गांव में आया हूँ तो मेरे को यहाँ का पता ही नहीं था कैसा सिस्टम है। यहाँ पे हफ्ते में एक दिन मार्केट लगती है। जैसे दो तीन जगह है, मेरे को नाम नहीं पता है। अभी वो दिन नहीं आया, लेकिन हम लोग खेत में आए भाजी लेने। तो देखो क्या क्या है यहाँ। जाने के बाद जो मैंने सबसे पहले देखा वो है भिंडी का पेड़। भिंडी के जस्ट बाजू में लौकी के पेड़ भी। सच बोलो तो ताजी सब्जी खाने का मजा ही कुछ और होता है। और वहाँ पे खीरा का पेड़ भी अवेलेबल था, जो मेरे घर में सबको पसंद है। और वहाँ पर करेले का पेड़ भी अवेलेबल था, जो मैंने जिंदगी में पहली बार देखा था। और इतना ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस लेने के बाद तो मजा ही आ गया था। जब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।